और मुझे शर्म आती इस बात को कहते हुए कि जब तक कार्यक्रम पूरा नहीं हो उससे पहले वो जीवन में चले गए। वाकई में मुझे इस बात का दर्द होता है। क्या कहना चाहिए उन युवाओं के लिए जब भारत देश की बात आती है और युवाओं का कहा जाता है तो युवाओं का उल्टा करते हैं तो वायु बनती है। और मेघवाल समाज में युवा भी ये सोच ले कि यस कार्यक्रम से ज्यादा इंपॉर्टेंट अपना जीवन है तो समाज मुझे लगता नहीं 70 साल और पीछे चला जाएगा, ऐसा मेरा मानना है। बोले आपको लगता है मेरी बात बुरी लगे, मुझे इस बात का लगता है शर्म भी आती है। हम भी ऐसा नहीं है 2 किलोमीटर 5 किलोमीटर में आए, हम भी बड़े कार्य को छोड़कर सिर्फ इस रानी के कार्यक्रम में इसलिए आए कि शायद हो सकता है मेरे बोलने के बाद, मेरे विचार रखने के बाद 10 युवा ये सोच ले मैं मेघवाल समाज में यदि पैदा हुआ हूँ तो मेरे बहुत बड़े कर्म थे इसलिए मेघवाल समाज में पैदा हुआ हूँ, बाकी कोई बड़ी बात नहीं है। साथियों बड़ी बात तो नहीं बोलूंगा, बहुत कुछ बोलना है लेकिन जिनके लिए बोलना है वही नहीं हो तो किसको बोला जाए। मैं माता बहनों की बात रखना चाहूंगा क्योंकि युवाओं से मैं इसलिए नाराज रहता हूं, इससे पहले मैं कार्यक्रम के लिए इसलिए नहीं जाता हूं कि मुझे पगड़ी पहनाई जाए या मेरा मंच पे सम्मान किया जाए, क्योंकि प्रतिभा किसी की मोहताज नहीं होती है। यदि हीरा कीचड़ में भी पड़ा होता है तो वह हीरा कहलाता है और मेघवाल समाज की इतनी प्रतिभाओं को आपने सम्मानित किया है। मैं चाहूंगा एक बार जोरदार तालियां सम्मानित जितने भी प्रतिभाशाली बच्चे हैं, माता बहन बड़े बुजुर्ग हैं, सम्मानित मंच। बड़ा दर्द होता है कि समाज को हम प्रतिभाशाली प्रतिभा सम्मान समारोह के लिए बड़े बड़े सपने देख रहे हैं और इस बड़े बड़े सपने के बाद कार्यक्रम पे मंचासीन अतिथि बैठे हैं और लोग बैठे हैं और पीछे लोग खिसकते जा रहे हैं। मुझे नहीं लगता है कि ये पांडाल कब तक भरेगा। मैं ये कहना चाहूंगा यदि यहाँ पर मृत्यु भोज का कार्यक्रम होता या कहीं जीवन का कार्यक्रम होता तो शायद ये पांडाल छोटा पड़ता, यहाँ महिलाओं की संख्या बड़ी होती है, यहाँ बुजुर्गों की संख्या ज्यादा होती है। ऐसा क्या कारण है कि जब प्रतिभा सम्मान समारोह होता है, हमारे बच्चों का सम्मान होता है, हमारे उभरने वाली प्रतिभाओं का सम्मान होता है तो यहाँ पर पांडाल खाली दिखता है। प्रतिभा किसके लिए होती है? प्रतिभा समाज के लिए होती है। बहन बेटियां पढ़ रही है, किस लिए पढ़ रही है कि आगे बढ़ने के लिए। मैं ज्यादा युवाओं का बात तो नहीं करूंगा क्योंकि इस बात को मैं कह रहा हूँ, इस मंचासीन आयोजन टीम को मैं कह रहा हूँ। मैं भी सुबह 3 कार्यक्रम छोड़ के इसलिए आया था कि हंसा राम जी ने मुझे बोला सर आप आओगे तो अच्छा लगेगा। सिर्फ अच्छा लगने के लिए मैंने लगभग 140 किलोमीटर उदयपुर से यहाँ आया हूँ, तो मैं मेरे पगड़ी के लिए नहीं आया हूँ या मैं किसी सम्मान के लिए नहीं आया हूँ। मैं सिर्फ चाहता हूँ कि मेघवाल समाज में आप पैदा हुए हैं, आपके कर्म इतने बड़े होने चाहिए, आपके अंदर इतनी प्रबल शक्ति होनी चाहिए तो आपको लोग बोले। क्योंकि आज समाज, मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं हमारे समाज में बड़े बुजुर्ग हमें खींच रहे हैं, युवा कहते हैं हमें बड़े बुजुर्ग खींच रहे हैं और बड़े बुजुर्ग कहते हैं युवा खींच रहे हैं। और मैं बता देता हूँ जिस समाज को एक दूसरे की टांग खींचे की जगह हाथ खींचे करने लगे उस दिन समाज भी आगे होगा, युवा भी आगे होंगे, बड़े बुजुर्ग भी आगे होंगे, माता बहनी भी आगे होगी। साथियों ये सारे शब्द तब अच्छे लगते हैं तब पांडाल भरा हो और सुनने वाले दर्शक अच्छे हों, क्योंकि कभी भी मैं नहीं मानता प्रतिभा किसकी मोहताज है। मैं आपसे पूछता हूँ ये 7वां प्रतिभा सम्मान समारोह, इस मंचासीन अतिथियों से पूछता हूँ, बड़े बुजुर्गों से पूछता हूँ, माता बहने से पूछता हूँ, क्यों हम अभी तक बीए वालों को सम्मान कर रहे हैं? क्यों हम एलएलबी वालों का सम्मान कर रहे हैं? क्यों यहाँ पर एक आईएएस का सम्मान नहीं हो सकता? क्यों एक आईपीएस का सम्मान नहीं हो सकता? क्यों एक एसडीएम का सम्मान नहीं होता? क्यों? क्योंकि उसका कारण है कि हम सोच भी नहीं है। मुझे बहुत बड़े कहते हुए शर्म भी आती है इस बात को, क्योंकि मैं एक मेघवाल समाज का युवा हूँ। दर्द बहुत है समाज को लेके, दर्द के पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। इस तरह से युवा यदि सोच ले, क्योंकि जब जब भी मुझे मंच मिला है मेरी बहनों के लिए और मेरे युवा साथियों के लिए कहता हूँ, बहन कितनी मुश्किल से पढ़े के लिए बड़े बड़े सपने देखती है, छोटी सी आंखों में बड़े सपने देख लीजिए, उदयपुर जाती है, बड़े बड़े सिटी में जाती है और जब छोटा सा सम्मान की बात आती है तो हमारे लोग यहाँ जीवन में चले जाते हैं। वो किसको दिखाना चाहती है? वो इसे दिखाना चाहती है मेरे पिताजी ने पढ़ाया, मेरी माँ ने कितने भी प्रॉब्लम सही और मुझे पढ़ाया तो मैं सम्मान ले सकती हूँ, तो हर एक अपनी बेटी ले सकती है, अपना एक युवा साथी ले सकता है, इसलिए मंच बनाया जाता है। साथियों प्रतिभा सम्मान समारोह क्या सोचते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन एक बात इस मंच के माध्यम से कहना चाहूंगा, प्रतिभा सम्मान समारोह ये सम्मान समारोह ये नहीं है कि सर्टिफिकेट दिया जाए, मोमेंटो दिया जाए, अतिथि उसके साथ फोटो खिंचाए। प्रतिभा सम्मान समारोह का मतलब ये होता है कि जिस दिन यहाँ बैठने वाला व्यक्ति ये सोच ले ये एमबीबीएस बन सकता है, वो यदि आईएएस बन सकता है, वो आईपीएस बन सकता है, वो गवर्नमेंट टीचर बन सकता है, तो मैं दरी पे बैठने वाला क्यों नहीं बन सकता? इस क्रांति के लिए प्रतिभा सम्मान समारोह होता है और
हम उस प्रतिभा सम्मान को किस दिशा में ले जा रहे हैं मुझे नहीं पता आप इस बारे में क्या सोचते हो, लेकिन सोचना पड़ेगा। मैं यहाँ पर बैठे क्योंकि मेरे को हो सकता है अगली बार नहीं बुलाओ, लेकिन उसका कोई हर्ज नहीं, क्योंकि मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा, यहाँ पर बोलियां लगाई जा रही, अच्छी बात है, बोली लगाएंगे, कार्यक्रम बहुत अच्छा होगा, मंचा सिंह अतिथि भी बहुत सपोर्ट करेंगे, लेकिन हो सकता है कि मेरे उधर में गया उस टाइम पे मेरे को एक बात पूछी कि समाज आगे है या पीछे है। मैं जब इससे पहले झुंझुनू गया, मास्टर पवर जी के साथ कार्यक्रम था, उन्होंने मुझे पूछा कि वाकई में क्या समाज अपना आगे है क्या, तो मैंने एक बात बोली कि आपके इधर मुझे नहीं पता, शायद शेखावटी की बात करते तो हर घर में गवर्नमेंट टीचर, हर घर में एलडीसी या छोटे से छोटा सरकारी गवर्नमेंट कर्मचारी मिल जाता है। ऐसा क्या कारण है कि मारवाड़ में सिर्फ 10, 15 या 25 ही है? क्योंकि उन्होंने मेरे को अंतर बताया कि हमारे झुंझुनू को ले, मुझे नहीं पता क्या करते हैं, लेकिन तुम्हारे मारवाड़ और मेवाड़ के लोग वहां पर झंडे पकड़ना सीख गए, इसलिए किताबें हाथ में नहीं आ रही। जिस दिन किताबें पढ़ना सीख गए, अच्छे अच्छे लोग आपके पीछे झुक जाएंगे, क्योंकि बाबा साहब ने कभी नहीं बोला कि आप नीले झंडा उठाओ, बाबा साहब ने यह भी नहीं बोला कि आप जय भीम बोलो, बाबा साहब ने एक ही बात बोली, हम उनको बहुत बड़ा आदर्श मानते हैं, लेकिन चंद बातों पर भी हम टिक जाए तो मुझे लगता है समाज आगे बढ़ सकता है। साथियों, बहुत सारी बातें ऐसी हैं कि अपने डिब्बों को आगे ले जाता है, और हमारे समाज के बड़े बुजुर्ग हमारे ट्रेन के इंजन है, जब तक ये आगे नहीं जाएंगे युवा आगे नहीं बढ़ सकता है। और युवाओं को भी सोचना पड़ेगा, हमारे बड़े बुजुर्ग आगे शिरोमणि रहे हैं, रहेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं समाज में सबसे बड़ी कुरीतियां हमारे समाज के बुजुर्गों ने की, ऐसा नहीं है, उनके टाइम विपरीत टाइम था। मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा, जिस दिन समाज में यदि पैदा हुए हैं, समाज में यदि आगे बढ़ना है तो ऐसा नहीं बढ़ सकते हैं, क्योंकि जब तक समाज में, मैं पहले ही बोल चुका हूं, यदि प्रतिभा सम्मान समारोह हमने करवाया, इसलिए नहीं करवाया कि अपन एक सर्टिफिकेट दें, इसलिए भी नहीं करवाया कि मोमेंट होते हैं। आप सभी को पता है, भगत सिंह की जब कहानी याद करते हैं, हमारी बहनें जब कहानियां सुनती है, हमारे युवा साथी जब कहानियां सुनते हैं, तो हर एक इंसान भगत सिंह जैसा बनने का रखता है। क्यों? क्योंकि उनके विचार इतने क्रांतिकारी थे कि जब वो पढ़ते अंदर से आग लगती है। बाबा साहब को जब हम पढ़ते हैं तो हर एक इंसान अपने आप को बाबा साहब जैसा समझना चाहता है, क्योंकि उनके विचार अच्छे थे, हमने उनको नहीं देखा। और आज मैं आपको बता रहा हूं, प्रतिभा सम्मान समारोह नहीं है, ये भी एक मारवाड़ जंक्शन का एक क्रांति का विषय है। मेघवा समाज के लोगों को लोग मानते थे कि इस जाजम से पढ़ेंगे और जाजम पे बैठे रहेंगे, आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो मुझे ऐसा विश्वास है, इस प्रतिभा सम्मान समारोह के माध्यम से अगली बार राहुल मेघवाल को बुलाओ या नहीं बुलाओ, बाहर से बुलाओ नहीं बुलाओ, लेकिन इसमें से एक बहिर कोई आईएएस बन के यहाँ आए, कोई आईपीएस बन के आए, कोई एसडीएम बन के आए, तो ये प्रतिभा सम्मान समारोह 8वां बहुत बड़ा सफल होगा। मुझे नहीं पता ये युवा साथी और मेरी बहनें क्या समझती है, लेकिन जब आग दिल पे लग जाती है, जब रिश्वत की बात आती है, जब स्वाभिमान की बात आती है, तो मुझे पूर्ण विश्वास है मेघवाल समाज हमेशा स्वाभिमान में आगे रहा है। क्यों? मैं बताना चाहूंगा, जब 1-1 रुपया इकट्ठा करके, परगने वाइज, गांव वाइज 2-2 रुपए इकट्ठा करके, 10-10 रुपए इकट्ठा करके यदि 4 करोड़ का मंदिर बना सकते बाबा रामदेव का, तो मुझे पता है कि ये 1-1 रुपया इकट्ठा करके हमारी बहन बेटी जो प्रतिभाशाली है, मुझे एक बार पूछा डॉक्टर रामजी महेड़ा साहब ने, एसपी साहब ने, कि आप मुख्य अतिथि के तौर पे जाते हो, अध्यक्ष भी बनते हो, कभी कभी कार्यक्रम में जाते हो, क्या फायदा मिलता है? मैंने कहा क्या फायदा मिलता है? उन्होंने बोला कि बच्चा आता है, सम्मानित होते जाता है, वापस अगली बार आता है, 1 साल तक उसका कोई कॉन्टेक्ट ही नहीं। मैं कहना चाहूंगा, जिस तरीके से प्रोग्राम की बोली लगाओ, ऐसे उन बच्चों, गरीब बच्चे जो यहाँ सम्मानित हो रहे, उनकी भी बोली लगाओ। इसको मैं पढ़ूंगा 10 साल, इसको मैं पढ़ूंगा 2 साल, इसको मैं आईएएस बनाऊंगा, इसको मैं आईपीएस बनाऊंगा। जिस दिन आपकी सोच उस बच्चों को आगे बढ़ाने की हो गई, तो हमें बुलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपकी गांव की एक बेटी आईएएस बन के यहाँ सम्मानित होगी, आपके गांव का बेटा एक आरएएस बन के यहाँ सम्मानित होगा, तब यहाँ प्रतिभाओं को ये दिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि वो फलाने जी की वो यहाँ थे। आप सभी को मैं बता दूं, टीना डाबी एक लड़की थी, अनुसूचित एससी कास्ट की।